दोस्तों, एक चिड़िया माँ बाप अपने बच्चे को कैसे पालते हैं, आज आपको ये सब देखकर आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। दरअसल दोस्तों, बात कुछ ऐसी है। पहले दिन आते हैं चिड़ा और उसकी पत्नी, यहाँ पर उनको घोंसला बनाना होता है। तो ये यहाँ पर घास और थोड़ी अच्छी अच्छी चीजें लेकर आते हैं और पूरा 11 दिन मेहनत करने के बाद ये दोनों अपना घोंसला बना लेते हैं। फिर 12वें दिन चिड़िया एक अंडा देती है। फिर 3 दिन बाद तक इसके टोटल 5 अंडे बाहर आ जाते हैं। उसके बाद चिड़िया अपने अंडों का 30 दिन तक ख्याल रखती है। उसके बाद 30 दिन होने के बाद उसके 5 बच्चे बाहर आ जाते हैं और अब बारी आती है इनको बड़ा करने की। जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं वैसे वैसे उनकी भूख भी बढ़ती जाती है। ये माँ अपने बच्चों के लिए खाना लेकर आती है और उसको खिलाती है। फिर कुछ दिन बाद वो समय भी आ जाता है जब ये बच्चे बड़े हो जाते हैं और अपना घोंसला छोड़कर वहाँ से चले जाते हैं। आपने चिड़िया का बच्चा कभी देखा या नहीं, कमेंट करके जरूर बताना।